स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल टेक एंड्रॉयड में। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी mt6735 चिपसेट वाले डिवाइस पे MIUI 8 इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कि मेरा डिवाइस कौन सा है। ये देखिए दोस्तों, मैं mt6735 चिपसेट वाला डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ। और आपका मार्शमेलो होना चाहिए आपका डिवाइस इस MIUI का रोम इंस्टॉल करने के लिए। अगर आपका लॉलीपॉप है तो मैं उसकी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो उसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको मोबाइल स्विच ऑफ करना होगा। दोस्तों स्विच ऑफ करने के बाद आपको वॉल्यूम अप और पावर बटन एक साथ दबाना है ताकि आप अपने रिकवरी मोड में चले जाओ। तो मैं सिंपली जाता हूँ अपने रिकवरी मोड में। दोस्तों इस रोम को इंस्टॉल करने के लिए आपके पास लेटेस्ट वर्जन की TWRP होना चाहिए। मैं उसकी लिंक दे दूंगा और वो सिर्फ इंटेक्स एक्सट्रॉम 5.1 में ही काम करेंगे। अगर आप किसी और डिवाइस में काम करना चाहते हैं तो आपको उसे पोर्ट करना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, मेरा रिकवरी हो जो है 3.2.1.0 है। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना पूरा सिस्टम का बैकअप लेना होगा। मैंने पहले ही बैकअप ले चुका है। और फिर आपको वाइप पर क्लिक करना होगा और एडवांस वाइप आने के बाद ये चारों को सिलेक्ट करके आपको स्वाइप टू वाइप कर देना है। बस मेरा वाइप कंप्लीट हो गया। अब बैक जाते हैं, फिर से बैक और इंस्टॉल पे जाने के बाद आपने जहाँ भी वो रम डाउनलोड किया है उसको सिलेक्ट कीजिए। तो मेरा फाइल SD कार्ड में डाउनलोड किया है। दोस्तों ये रहा है MIUI 8 वाला जिप। आप इसको सिलेक्ट कीजिए और स्वाइप टू फ्लैश कर दीजिए। ये इंस्टॉल होने में आपको 5 से 10 मिनट लगेगा दोस्तों। तो इतना देर हम वेट कर लेते हैं। तो ये इंस्टॉल होना चालू हो गया। अगर आपका भी डिवाइस mt6735 चिपसेट वाला है तो दोस्तों इस रोम को इंस्टॉल करने के लिए आपको पोर्ट करना होगा। अब अगर आपको पोर्ट करने की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बोलना। अगर 10 कमेंट हो जाए मैं पोर्ट का वीडियो भी बना दूंगा। और दोस्तों अगर आपको mt6735 मोबाइल के लिए कोई भी कस्टम रोम चाहिए मेरे चैनल पे मिल जाएगा, इसलिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर देना और घंटे के बटन पे भी प्रेस कर देना। दोस्तों इसको इंस्टॉल होने तक हम वेट कर लेते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर इसमें कोई बग्स आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका फिक्स बता दूंगा।
तो दोस्तों इसको होने में थोड़ी देर लग रहा है यार, लेकिन आप चिंता मत कीजिए, हो जाएगा। तो दोस्तों ये मेरा रोम इंस्टॉल हो गया। अब आपको रीबूट सिस्टम पे क्लिक कर देना है और आपको रीबूट कर देना है मोबाइल। सबसे पहले आपको इंटेक्स नज़र आएगा, जो भी आपका मोबाइल है, और थोड़ा सा वेट कर लीजिए। तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों, हमारा MI इंस्टॉल हो गया और ये लोड हो रहा है। और सो ये 10 से 12 मिनट लगेगा, आप वेट कर लीजिए। मैं वीडियो पॉज करके फिर से चलाता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए ये हो गया और ये आ गया हमारा MIUI 8। और अभी भी देखिए मेरा मोबाइल वो इंटेक्स मोबाइल ही है, मैंने चेंज नहीं किया। तो सबसे पहले आपको ये एरो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट, यहाँ पर आपको स्किप कर देना है, नेक्स्ट कीजिए। और ये सेटअप अब कर लीजिए, मैं जल्दी से कर लेता हूँ। तो दोस्तों मेरा सेटअप कंप्लीट हो गया है, अब ये ऑन कर रहा है। तो यहाँ पर दिखा रहा है दोस्तों जस्ट ए सेकंड। तो यहाँ पर दोस्तों ये ऐप्स थोड़ा अलग होगा, इसको आप ठीक कर लीजिए, थोड़ा सा ठीक कर लीजिए, हो जाएगा। मैं ठीक कर लेता हूँ उसे। तो दोस्तों ये हो गया।
आप देख सकते हैं। तो ये हो गया, आप देख सकते हैं पूरा MIUI हो गया। इसका नोटिफिकेशन पैनल देखिए, पूरा MIUI 8। और सेटिंग्स पे भी मैं जाके दिखा देता हूँ, सब एकदम MIUI 8 की तरह ये हो गया। दोस्तों मैं एक और वीडियो बनाया हूँ आसूस रम के ऊपर। आसूस का जो रम है वो आप mt6735 चिपसेट वाले में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक मिल जाएगी। दोस्तों मैं आपको लॉक स्क्रीन पे भी दिखा देता हूँ, कोई भी पैटर्न चूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों ये हो गया, अब मैं लॉक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों कितना कूल लग रहा है। और मेरा जो फ़ोन है वो अभी भी इंटेक्स ही है। आप ये ना समझ बैठे कि मैंने मोबाइल चेंज कर लिया है। दोस्तों अभी के लिए चलते हैं, बाय।